वो हज़रत रूमी फरमाया करते थे, जब तेरा कोई महबूब तुझ पे गुस्सा करना छोड़ जाए तो फिर समझ लेना तेरा उसका ताल्लुक कमज़ोर हो गया। जब वो तेरे ऊपर जितना ज़्यादा जलाल करता है, इसका मतलब है कि उसका तुझसे प्यार उतना ही ज़्यादा है। और जिस दिन वो कह जाए ना, नहीं इसने नहीं समझना, वो चुप कर जाए, तो उस दिन समझ ले कि तू नाकाम हो गया, तू मोहब्बत में हार गया।